हेलो दोस्तों, माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों, मैं इरफान मलिक और इस एंटॉर्क एसटी की वीडियो मैंने डाल दी थी, लेकिन किसी ने कमेंट किया कि पूरा वीडियो डालिए, आवाज़ किस तरह की थी। तो सबसे पहले तो आप गाड़ी की आवाज़ सुन लीजिए। दोस्तों, मैं आपको गाड़ी की आवाज़ सुनाता हूँ कि गाड़ी के अंदर आवाज़ किस तरह की आ रही थी। तो आप देखिएगा, रेस देने पे या नॉर्मल भी इस तरह की आवाज़ गाड़ी के अंदर आ रही है, जैसे कि हमारी कोई चीज़ टकरा के चल रही हो। और मैं शोरूम पे आया हूँ तो इन लोगों ने इसकी टाइमिंग चेन, हेड की केम, क्लच का सारा सामान खोलकर चेक कर लिया और वन वे साइड का सारा सामान खोलकर भी चेक कर लिया। आवाज़ तब भी नहीं गई इस गाड़ी की। टाइमिंग चेन इन लोगों ने दो डाल कर देख ली और गाइड की भी इसके अंदर नए डाल के देख लिए, जो टाइमिंग चेन के गाइड होते हैं। इसके अलावा टाइमिंग चेन का टेस्नर नया डाल के देख लिया, लेकिन तब भी गाड़ी में यही आवाज़ आ रही है। दोस्तों, तब भी गाड़ी सेट नहीं हुई है। अब मैं यहाँ पर आया हूँ गाड़ी को ठीक करने के लिए, तो मैं सीधा इसका इंजन खोलूँगा और आपको दिखाता हूँ कि गाड़ी में प्रॉब्लम कहाँ पर है। दोस्तों, मैंने इसका इंजन ओपन कर लिया है गाड़ी का। गाड़ी ज़्यादा चली भी नहीं है, साइलेंट स्टार्ट गाड़ी है दोस्तों। ये एंटॉर्क XT साइलेंट स्टार्ट होती है, इसमें सेल्फ की मोटर नहीं होती है दोस्तों। तो इसमें प्रॉब्लम जो निकली है दोस्तों, वो निकली है इसके क्लच वाले चैम्बर में, मैग्नेट वाले चैम्बर में इसके प्रॉब्लम निकली है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस जगह पे इसके प्रॉब्लम निकली है। ये इसकी पुरानी क्रैंक है और मैं इसमें अब नई क्रैंक डालूँगा। वैसे क्रैंक में प्रॉब्लम नहीं है, इस चैम्बर में यहाँ पे प्रॉब्लम है क्या थी। मैंने रेग मार लगा के उसको सफाई कर दिया। यहाँ से चैम्बर की फिनिशिंग सही नहीं थी, वो टकरा के चल रहा था इस पर। यह आवाज़ खुद भी बंद हो जाती। 2500 किलोमीटर चली है गाड़ी। अगर 5000 किलोमीटर गाड़ी चल जाती तो घिस घिस के ये खुद भी बंद हो जाती, लेकिन कस्टमर नहीं माने। उन्होंने बोला मुझे आवाज़ बिल्कुल ख़त्म, साइलेंट चाहिए गाड़ी की। तो चैम्बर में कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम थी दोस्तों ये। और अब मैंने इंजन खोल ही लिया है, तो इसके अंदर मैं क्रैंक का पूरा सेट कंप्लीट नया डालूँगा। और यही हमारी BS4 की क्रैंक है, यही हमारी BS6 की क्रैंक है, और सेल्फ की मोटर वाली की क्रैंक भी यही है और बिना मोटर वाली की क्रैंक भी यही है। मैं आपको इसका प्राइस दिखा देता हूँ और गाड़ी की आवाज़ भी सुनाऊँगा लास्ट में, गाड़ी ठीक हुई है नहीं हुई। तो ये इसका पार्ट नंबर एंड प्राइस है 4126 25 रुपये इसका प्राइस है दोस्तों। और ये इसका पार्ट नंबर है, आप देख सकते हो। आपको कभी मंगानी हो तो इसके ज़रिए आप आराम से XT की क्रैंक मंगा सकते हो। लोग थोड़ा कंफ्यूज रहते हैं कि नॉर्मल एंटॉर्क में कोई और होगी, XT में कोई और होगी। तो अब आप इसकी आवाज़ सुन लीजिए दोस्तों। मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ। गाड़ी का इंजन मैंने पूरा फिटिंग कर दिया है और अब देखिएगा आप कि गाड़ी की साउंड बिल्कुल अब सही निकलने लगी है। तो थोड़ा फुटरेस्ट आवाज़ कर रही है, मैं इसको ऊपर कर देता हूँ। और अब ध्यान से आप इस आवाज़ को सुनिएगा दोस्तों कि गाड़ी की साउंड हमारी ठीक हुई है नहीं हुई है। तो ऐसी प्रॉब्लम है जो मतलब कंपनी से ही आती है, इस तरह की प्रॉब्लम है। जब तक ये गाड़ी दुकान पे रिपेयर होना शुरू होती है, यानी जो जितना टाइम लग जाता है कस्टमर को दुकान पे ले जाने के लिए, तो उतने टाइम में गाड़ी के अंदर जितनी प्रॉब्लमें आनी होती है वो आ चुकी होती है कंपनी वाली। और फ्री सर्विस में उन प्रॉब्लम को ख़त्म कर दिया जाता है। दुकान वालों के पास, आफ्टर मैकेनिक के पास इस तरह की प्रॉब्लम बहुत कम आती है दोस्तों, क्योंकि पहले ही गाड़ी की प्रॉब्लम इस तरह की ख़त्म कर दी जाती है एजेंसी के अंदर ही। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें, कमेंट में ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू दोस्तों।